डिको ये स्टार्ट नहीं हो रहा, टोचन होके आ रहा है। अजय बाबू रस्सी खोलिए, तब तक देखते हैं सेल्फ मार करके क्यों नहीं स्टार्ट हो रहा भाई। आइए देखते हैं। इग्निशन ऑफ, इग्निशन ऑन, और मोटर का साउंड नहीं आ रहा इसमें। सेल्फ मार कर देखें, मोटर का साउंड नहीं आ रहा, मोटर इसमें ऑन हो नहीं रहा है, फ्यूल पंप का साउंड ही नहीं आ रहा है। चलिए चेक करते हैं लगाने के बाद। रेडिको एक कार स्टार्ट नहीं हो रहा था, गाड़ी नहीं स्टार्ट हुआ, तब सीट खोलना शुरू किए अंदर का, तो खोलने के बाद पता चला कि इसमें चूहा इस तरह से उत्पात मचा के रखा है। देखिए पूरा काट छाट के बराबर कर दिया है। तो एक जगह मिला है ये फ्यूल पंप का तार काटे हुए। अब चलिए कुंदन बाबू, अब फ्यूल पंप का जो वायर कटिंग किया हुआ है इसको जोड़िए और देखिए स्टार्ट होता है कि कुछ और करना पड़ेगा। देखिए चूहा किस तरह से काट करके देख रहे हैं ना, पूरा खा गया है गाड़ी को। देखिए जहाँ देखिएगा चूहे चूहे नजर आएगा। अब कुंदन बाबू तार को बढ़िया से जोड़ लीजिए। हाँ। और उसके बाद देखिए क्या प्रोसेस होता है स्टार्टिंग का। जो काटा हुआ है उसको जोड़ दिए। हाँ जोड़ दिए, एकदम जोड़ फाइनली जोड़ लीजिए। उसके बाद स्टार्ट करके देखिए। इग्निशन स्विच ऑन कीजिए और कार को स्टार्ट कीजिए। कुंदन बाबू स्विच ऑन कीजिए, देखिए मार के। इग्निशन ऑन कर दिए। हाँ मारिए, स्टार्ट मारिए। स्टार्टिंग का कोई पोजीशन भी नहीं ले रहा है। तब कुंदन बाबू एक बार और मार के देखिए। प्लीज ट्राई अगेन योर सर। बस छोड़ दीजिए बैटरी भी बढ़ जाएगा। चलिए कुंदन बाबू अब गियर कंसोल को उठा करके देखिए, तो वहाँ भी कुछ इधर कुछ वायरिंग आया हुआ है। तो गियर का कंसोल उठाइए, तो जब सब खोल दिए हैं तो हैंड ब्रेक को उठा लीजिए, लीवर को है कुछ यहाँ पर। हाँ देखिए जितेंद्र भाई, यहाँ कटल है। देखिए देख लीजिए सर, यहाँ भी गियर कंसोल के अंदर में ये वायर मॉनिटर से काट के अलग कर दिया है। तार दिखाइए कुंदन बाबू, कैमरा में कैद नहीं हो रहा है। तो आम तो लोग बोलेंगे कि देखिए ना, इधर देखिए, ये देखिए फॉल्स वीडियो बना के डाल रहा। हाँ और इधर से देखिए, यहाँ से इधर मॉनिटर लगा हुआ है, मॉनिटर इधर। हाँ चलिए मॉनिटर का तार भी काटे हुए है। चलिए इसको जोड़िए, आप बढ़िया से ज्वाइंट कीजिए, तब देखिए स्टार्ट होता है कि नहीं। उधर से का तार जोड़िए। और कितना काटा है यार चूहा, एकदम कुतरी कर दिया भाई। इसे लग रहा है कि एकदम खानदानी दुश्मनी था चूहा को इस गाड़ी से। पूरा काट के एकदम तहस नहस कर दिया है। जोड़िए, स्विच ऑन किया है, मोटर नहीं चल रहा है। मोटर नहीं चल रहा है। एक बार सेल्फ मार के देखो, एक बार वहाँ जुट गया तो एक बार सेल्फ मार के देखो। मारो सेल्फ, मारो। नहीं कोई पोजीशन नहीं पकड़ा, और कहीं होगा, देखना पड़ेगा। हाँ भाई, गियर कंसोल जगह वाला कंप्लीट कर दिया। हाँ। फिर भी स्टार्ट नहीं हुआ गाड़ी, और मोटर फिर भी ऑन नहीं हुआ। अभी चूहा कहाँ काटा है यार, और कहीं अब देखना पड़ेगा। अच्छा ठीक है। अब एक बार इसका मेन वाला देखे, मेन वायर को देखो, जिसमें बॉल तार लगा के रखे ना, वो मेन तार पंप का देखो तो मेन तार गया है। रुकोगे एक से, बॉल तार लगा के रखे है ना, ये देखो ग्रे कलर के, पीला कलर कौची कलर है, और तार के खींच के देखो तो बीच में से तो नहीं उड़ा दिया है। जब 3 जगह काटा जोड़ दिए हैं तो काहे नहीं स्टार्ट हो रहा है और काहे नहीं। अरे काटा लो जितना। चलो रुको, इसी रहोगे। देखा तो पैर हटा के देखा तो, ये देखिए वहाँ बीच से वहाँ मारा हुआ है। पैर हटा में थोड़ा आ नहीं रहा है। ये देखिए यहाँ काटल हो। हाँ चलो उसको, यही तार है, पंप वाला तार है। देखो हाँ, यही है कलर है। चूहा चूही के चक्कर में साला आदमी पागल हो जाएगा। जोड़ो तो उसको, यहाँ से बीच से उड़ाए हुए हैं, बीच बाहर चूहा 3-4 जगह काटा है। अब देखो अब क्या होता है, पूरा जोर कर टेपिंग करो और देखो माथा का दर्द है। चूहा
पूरा बढ़िया टेप मार देगा। अजय भैया हाँ चाचा, क्या कर रहा तुम बाबू? देख रहे हैं जो मांग रहा है वो सब हाँ, दे रहे जब हैं। फटाफट दो। अभी तक 4 जगह अभी मिला है फॉल्ट और इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा है। अभी अच्छा। 5वां हो गया, हो जुट गया गया, एकदम फटाक से जुट गया तो रुकिए। अब इग्निशन ऑन कीजिए तो। और अजय बाबू हाँ जी सर। वहाँ देखिए तो यदि मोटर का करंट आ रहा है, मोटर चल रहा है, देखो सूसा कर रहा है। उसमें देखो, इसमें कान लगा के देखो ना, चला चाचा, मोटर चला। चलो अब फंक्शन सही हो गया, मोटर चल गया। अब आइए इसको दिखाते हैं। अब स्टार्ट कीजिए अजय कुंदन बाबू। ये इंजन स्टार्ट हो गया, इंजन स्टार्ट हो गया भाई। अब बंद कीजिए और फिर स्विच ऑन करके स्टार्ट कीजिए, स्टार्ट कीजिए। चलिए, अब 4 जगह चूहा काटे हुए था, जोर जोर के एकदम परेशान हो गए। देख रहे हैं, मत रेस करेगा। अब इतने में बंद करके सब कंप्लीट कीजिए अजय बाबू। हाँ चाचा, और सब गाड़ी को एकदम जैसे था वैसे लैमिनेशन किया हुआ था, सबको लगा के कंप्लीट कीजिए। आराम से निकालिए, चलो रखो रखो। उठाइए, कर दिया है। कवर को भी खा गया है। तो अब जाली इस तरह से दिखाइए, पलट के दिखाइए कुंदन बाबू। वैसे कंप्लीट पलटिए ना, देखिए इस तरह से नाप करके या काट करके उसमें लगा देना। आप चलिए कुंदन बाबू लगा दीजिए, पूरा एकदम पूरा सील कर दीजिए इसको। इस साला इस जन्म में चूहा बॉडी के अंदर में ना घुसे या तार को ना काटे, किसी गाड़ी को नुकसान नहीं करे। देखिए इस तरह से लगा देना है। ये पूरा सील हो गया। या पीछे का हुआ ही, पीछे बम्पर खोलने के बाद ये लगेगा। अब आगे का दिखाते हैं। अब इंजन स्टार्ट हो गया, पीछे में जाली लग गया। अब आइए आगे का देखते हैं। चलिए अजय बाबू ये सब हटाइए। कौन कवर खुल गया है। और काल कवर खोलने के बाद देखिए यहाँ पर, ये देखिए इसके अंदर में देख रहे हैं ना अजय बाबू। चलिए निकालिए हाथ लगा के। काल कवर खोलने के बाद यहाँ पर ग्रिल में ये बॉडी में छेदा दिया है कि ऑक्सीजन जाए तो आदमी जिंदा रहे। तो आदमी का जिंदा रहेगा। यहाँ से चूहा घुस घुस करके पूरा गाड़ियों को काट के ख़त्म कर दे रहा है। तो इसमें देखिए कितना घुस गया। अजय बाबू निकालिए तो इसको, ज़रा निकालिए तो सबको। इस साला देखिए इसका चूहा के कमाल। धीरे धीरे निकालो ना यार, बाप रे बाप। ये देखिए चूहा से पैजामा चड्डी निकल रहा है। वाह रे भाई, पैजामा चड्डी देखिए, इतने बिस्कुट मिक्सचर कौची सब निकल रहा है। चलिए सबको निकालिए अजय बाबू, एकदम साफ करके निकालिए। और वैक्यूम मशीन लाइए और सिरकवा दीजिए उसको। ये देख रहे हैं ना, ये अत्ता पत्ता घास भूसा घोंगी घोंगी मोंगी सब निकल रहा है। इसके जगह पर पैसा रुपया निकलता तो मज़ा भी आता। कि खाली चड्डी या पैजामा मोजा निकल रहा है इसमें से। देखिए ये चड्डी है कि पैजामा घुसा हुआ, ये देख रहे हैं ना, इस तरह से निकल रहा है। अब निकाल के वैक्यूम कीजिए बाबू। वैक्यूम मशीन चालू हो गया। हाँ चाचा, हाँ अजय बाबू, हाँ चाचा, हाँ अब चलिए वैक्यूम कीजिए, सब खींचिए, सर सब खींच लीजिए। बाप रे साला, कितना चूहा भूसा सब भरा हुआ है। एंट पैंट चड्डी गंजी सब इसी में नज़र आ रहा है। चलिए हो गया, अब निकालिए इसको अजय बाबू। इसको भी वैक्यूम से खींच लीजिए, इसको भी सब खींचिए। चलिए अब जाली लगाने का यहाँ पर, अब पीछे में जाली लगने के बाद यहाँ पर जाली लगेगा। मशीन बंद कीजिए। यहाँ पर भी जाली लगाना है ताकि इसके अंदर में कहीं से भी, सामने से भी या पीछे से भी 7 जन्म तक इसके अंदर में चूहा ना जाए। और इधर का उपाय हम किसी दिन कोई वीडियो में बता देंगे। पहले इसको चलिए कुंदन बाबू लॉक कीजिए इसको जाली लगा करके। सामने में काउल कवर को खोल लेना है। देखिए इस तरह से पूरा काउल कवर खोल के हटा देना है और जाली को इस तरह से पूरा कवर कर देना है। अब केवल हवा जाएगा, इसके अंदर में कुछ नहीं जाएगा। चूहा छुछुंदर बिलाई कुछ नहीं घुसेगा। आई परमानेंट इलाज हो गया। अब जब तक ये कार रहेगा और कोई इसको डिस्टर्ब नहीं करेगा तो इसके अंदर में अब चूहा नहीं जाएगा और चूहा अंदर में नहीं घुसेगा तो उत्पाद नहीं मचाएगा। ये देखिए किस तरह से कार को बर्बाद किया, तहस नहस कर दिया है। 4 घंटा से परेशान थे वायरिंग खोज करके। अब इंजन कंप्लीट हो गया, स्टार्ट भी हो गया। और पीछे साइड में लगाने के लिए देखिए, पीछे साइड में लगाने के लिए इस तरह से जाली लगा देना है। तो किसी में एक सिंगल यहाँ पर रहता है, तो किसी में यहाँ पर भी रहता है, डबल रहता है। कोई गाड़ी में बम्पर खोलने के बाद ये साइड में यहाँ पर मिलेगा
और ये साइड में यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा। तो जहाँ छेदा दिखे उसको इस तरह से लॉक कर दीजिए। और चलिए कुंदन बाबू, बम्पर को लगाइए, अजय बाबू बम्पर को उठा कर लगाइए और कंप्लीट कीजिए और गाड़ी को धो पोछ के डिलीवरी देने का तैयार कीजिए। कुंदन बाबू चलिए गाड़ी को फाइनली एक बार स्टार्ट कीजिए। चलिए स्टार्ट हो गया। आप इंजन रेस कीजिए, इंजन को रेस कीजिए और कीजिए, बस बस छोड़ दीजिए। ये फुल और फाइनल एक्सीलेटर लेने में कोई दिक्कत नहीं ना है? नहीं। चलिए बंद कीजिए तो, और सब अब फिट फाट कीजिए और गाड़ी को डिलीवरी दीजिए। चलिए बढ़िया है, ठीक है। और सामने का भी काउल कवर फिट कराइए और गाड़ी कंप्लीट हो गया भाई। फिर मिलेंगे, कुछ नया वीडियो मिलेगा तो तब तक के लिए सभी भाइयों बंधुओं को जय हिंद। और अब चूहा इसमें 7 जन्म तक अंदर नहीं जाएगा। रह गया इंजन का, तो अगले बार में इंजन का भी वो क्या चूहा से बचने का उपाय है वो भी दिखा देंगे।